रेडी? थोड़ा बहुत व्हील स्पिन ज़रूर हो जाता है क्योंकि इंजन में बहुत ज़्यादा पंच है, टर्बो लैग है, ड्राइवेबल नहीं है ज़्यादा, लेकिन ओवरऑल परफॉर्मेंस आपको खुश रखेगा। इनफैक्ट इसकी साउंड भी अच्छी है, टॉप एंड एज सच नहीं है लेकिन मिड रेंज बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। टर्बो चार्ज इंजन मज़ेदार है, एकदम मज़ेदार है। इनफैक्ट ये सेगमेंट का सबसे ज़्यादा पावरफुल इंजन है, 156 PS ऑफ पावर और 254 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क बनाता है।